सो गाइज आज के इस वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल का साउंड कैसे बढ़ाएंगे। अगर आप अपने मोबाइल का साउंड ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि कई सारे लोगों को ये पता नहीं होता है कि अगर आपका साउंड मोबाइल का कम हो गया है तो उसको कैसे बढ़ाना है। तो इस वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा कि कैसे उसको ज़्यादा करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको आना है सेटिंग में। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में सेटिंग है, सेम इसी प्रकार आपके फ़ोन में होगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और इसमें एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा साउंड वाइब्रेशन का। तो आपको इस पर क्लिक करना है और जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो मीडिया लिखा हुआ है MEDIA, तो यहाँ पे ये साउंड इफ़ेक्ट वाला जो आइकन है उस पर एक कट का ऑप्शन है। तो इसको बढ़ाने के लिए आपके फ़ोन में साइड से बटन होगा, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो धीरे धीरे बढ़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे एक उंगली से खींचकर इसको पूरा फुल कर देना है। और जब आप फुल कर देंगे तो यहाँ पे जो अलार्म है, नोटिफिकेशन है और रिंगटोन है, इन सारे को पूरा फुल करके रखना है। और यहाँ पे हमने फुल कर दिया है। तो आप इस प्रकार अपने मोबाइल का साउंड बढ़ा सकते हैं। और साइड से ऊपर जब दबाइएगा, साइड से जो बटन रहता है साउंड बढ़ाने वाला, तो यहाँ पे पूरा फुल दिखाई देगा। ये जो ब्लैक चिन्ह है ये पूरा भर जाएगा और जो मीडियम है ये भी भर जाएगा। और अगर आप कम करना चाहते हैं तो फिर इसको नीचे की तरफ दबाइएगा तो कम भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम पूरा फुल रखेंगे ताकि कोई फ़ोन आए तो पूरी ज़्यादा आवाज़ में सुनाई दे, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको इधर से बाहर आना है। तो आप इस प्रकार से अपने मोबाइल का साउंड बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो मेरे चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक करके और साथ में सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।